अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। और सबको मेरी तरफ से ईद मुबारक। आज ईद का दिन है, आज ईद के दिन की सुबह है। मैं तैयार भी हो रही हूँ, मस्जिद नमाज़ पढ़ने जाना है और शेर खुरमा खा रही हूँ मैं यहाँ पे बैठी हुई। और बस नमाज़ की तैयारी है, साथ में सारी चीज़ें चलती रही हैं। रात को भी बहुत लेट हो गया था, चांद रात को जो है हम लोगों को। और ये देखिए मेहंदी का कलर बहुत अच्छा आया था और इन्होंने बड़े दिल से लगाई थी मेरी दोस्त ने, जो है अल्लाह ताला इन्हें खुश रखे। बस यहाँ हम मस्जिद जाने के लिए तैयारी हैं बिल्कुल। और ये पैरों में भी लगवाई थी मैंने, देखें थोड़ी सी ख़राब भी हो गई थी, मैंने बताया था आप लोगों को। ये मस्जिद के तरफ हम आ चुके हैं और बस पार्किंग की डायरेक्शन देख रहे हैं। ये पुलिस वाला हम लोगों को बता रहा है कि कहाँ गाड़ी पार्क करनी है, तो बड़ी गहमा गहमी है। अभी तो आधा घंटा है खैर मस्जिद में नमाज़ के अंदर। तो ये देखिए मस्जिद बाहर से कितनी खूबसूरत है माशाल्लाह से, देखें ये सारी जो है मस्जिद बाहर से नज़र आ रही है आप लोगों को। और ये बैक साइड से भी और फ्रंट से भी, तो ये हमारे नेबरहुड की मस्जिद है जी। ये मस्जिद का पार्किंग लॉट है माशाल्लाह से, अल्हम्दुलिल्लाह देखिए पूरा पैक है बैक साइड में भी। ये देखिए ये जेंट्स यहाँ से पार्किंग करा रहे हैं, देखिए रमज़ान में भी सब लोग वॉलंटियर करते हैं। देखिए वो पुलिस वाला नज़र आ रहा है, ये देखिए ये तो रमज़ान में भी होता है माशाल्लाह से। ये लेडीज़ साइड है, ये डोर जो है वो लेडीज़ का है, इस डोर से लेडीज़ अंदर जाती हैं। और ये हम मस्जिद के अंदर पहुंच गए हैं मेन डोर से। ये लेडीज़ साइट है और अभी नमाज़ में थोड़ा टाइम है तो लेडीज़ आहिस्ता आहिस्ता आएंगी अभी। और ये वो ऊपर से जेंट्स की वीडियो बना रही हूँ, मिरर है थोड़ा सा ना जो, तो उससे मैं वीडियो बना रही हूँ। अभी जेंट्स भी इतने नहीं आए, आहिस्ता आहिस्ता आ रहे हैं। ये देखिए बस नमाज़ में अभी तकरीबन हाफ एन आवर है, तो आहिस्ता आहिस्ता जेंट्स साइड में भी लोग जमा हो रहे हैं और लेडीज़ साइड में भी। हम लोग पार्किंग वगैरह की वजह से ज़रा थोड़ा आराम से आ गए कि टाइम से पहुंच जाएं। और ये लेडीज़ साइड में जो है ये जेंट्स के लिए, मतलब लेडीज़ साइड में ये टीवी रखे हुए हैं ताकि कोई निकाह होता है कुछ भी होता है तो हम लोग ऊपर से वॉच कर रहे होते हैं। الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه كل عام وأنتم بخير. Just going to go over the steps of Eid Salah. Because oftentimes what happens is you look to the right and look to the left because everyone gets confused, right? So we're going to, inshallah, try to make it very simple in the way that it is explained, inshallah. So I will be adhering to the school of Imam Abu Hanifa in the methodology that I'll be praying because that's the only method that I know. So inshallah, I ask everyone to please just adhere to that today. If you follow another school, I apologize, but inshallah, it's a learning lesson for us all to be able to understand the wide vastness of our deen. So Eid Salah consists of six extra takbirat. Eid Salah consists of six extra takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, six of them, okay? Three of them will be in the first rak'ah, and three of them will be in the second rak'ah. The first three will be before Surah Fatiha, before the recitation in the first rak'ah. Parentheses one. The second three takbir will be after Quranic recitation in the second rak'ah. Parentheses number two. So the six takbir, they surround the tilawa of the Qur'an in the salah. Three before Qur'an starts, first rak'ah. Three after Qur'an ends in the second rak'ah. Sayyidina wa maulana Muhammad, abdika wa rasulik. Al-mab'uthu ila al-aswadi wal-ahmar.
والمنعود بالشرح الصدري ورفيع الذكر وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة الأرب أربائي وخير الخلاق بعد الأنبياء أما بعد فيا أيها الناس قال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم وآيات بذكر الحكيم أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم ومولانا محمد عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. Boy, today is the day of families coming together. I wish every single one of you, my elders, my beloved brothers, sisters, and kids, Eid Saeed, Eid Mubarak, كل عام وأنتم بخير وجزاك الله خيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. कि नमाज खत्म हो गई थी यहाँ पे सब लेडीज सब जाने की तैयारी कर रही हैं कि लेडीज़ भी निकल गई हैं अब आहिस्ता आहिस्ता और ये जेंट्स भी जेंट्स की तरफ जो है और लेडीज़ की तरफ ये डोनट रखे थे किसी ने ला के तो ये फ्री डोनट हैं सब एक दूसरे को दे रहे हैं तो बस ये पार्किंग लॉट आहिस्ता आहिस्ता खाली हो रहा है क्योंकि एक नमाज़ 6 o'clock थी एक 8:30 थी हमने 8:30 वाली में पढ़ी है और अब 10 o'clock भी है एक नमाज ना तो माशाल्लाह से अल्हम्दुलिल्लाह इस दफ़ा रश काफ़ी था जो है और बहुत सारी जगह पे नमाज़ें हैं हर एक मस्जिद में और जो है नमाज़ है और इसी तरह 3 जमातें हैं हर मस्जिद में ताकि जिसको जॉब शुरू करनी है तो वो 6 o'clock वाली में भी जल्दी पढ़ सकता है बस ये पार्किंग लॉट आहिस्ता आहिस्ता गाड़ियां मूव हो रही हैं ताकि वो तीसरी नमाज़ की तैयारी होगी उसके बाद ना ये देखें बस सब लेडीज़ भी निकल रही हैं आहिस्ता आहिस्ता जेंट्स उन्हें गाड़ियों से पिक करने आए हैं और ये अच्छा लगता है सबसे मिल के लोग एक दूसरे से मिल रहे हैं रिश्तेदार हैं जान पहचान के लोग हैं तो फिर नमाज़ पढ़ने आए तो ईद का मज़ा आता है और लगता है कि ईद है और देखें हर साल पहले मुझे भी नहीं पता था कितनी तकबीरात होती हैं क्या है जब आप आते हैं मस्जिद में नमाज़ पढ़ते हैं तो बहुत सारी चीज़ें पता चलती हैं आप हमको जमात से नमाज़ के तरीक़े हैं ईद की नमाज़ का भी हर तरह का तरावी में पहले मुझे भी बहुत सारी चीज़ें नहीं पता थी अब कई साल से मैं यहाँ पे आ रही हूँ अल्हम्दुलिल्लाह तो मुझे बहुत सारी चीज़ें पता चल रही हैं आहिस्ता आहिस्ता बस ये हम बाहर निकल आए मस्जिद से ना और ये मस्जिद के पीछे के घर हैं अब जो अमूमन जो है ये पाकिस्तानी इंडियन मुसलमान ले रहे हैं ताकि वॉकिंग डिस्टेंस पर मस्जिद होती है तो बहुत आसानी रहती है ये देखें ये पूरी माशाल्लाह से बहुत ब्यूटीफुल मस्जिद है माशाल्लाह बहुत पुरौनक मस्जिद है आप लोगों को देख के महसूस हो रहा होगा और अब हम यहाँ से जो है ना मस्जिद से 5 मिनट दूर एक आंटी अंकल का घर है उनके बच्चे जो है वो कनाडा में या सऊदी अरब वगैरह में हैं तो हम उनसे मिलने जा रहे हैं तो हमारे साथ ही रहिएगा ये हम यहाँ आंटी के घर अंदर आ गए थे और इन्होंने काफ़ी चीज़ें बनाई हुई थी आप लोग देख रहे होंगे सीख कबाब चिकन टिक्का सैलड वगैरह तो हमने ये खाया भी यहाँ पे बैठ के ये मैं आंटी के घर आई हूँ आंटी ने सारा एहतमाम किया हुआ था टिक्के और सैलेड ये वो जी आंटी वालेकुम सलाम बेटा माशाल्लाह अल्लाह मेरा खुश रखे और सब लोगों को हमारी तरफ से ईद मुबारक बेटा आपके यूट्यूब वालों को अच्छा जी जज़ाकअल्लाह देख ले भाई आंटी सबको जो है वो ईद मुबारक कह रही हैं दुआएं दे रही हैं भाई खुश रखें और आंटी कह रही हैं कि खाएं वाएं चले जी ये आंटी के घर से निकल के हम लोग घर की तरफ आ रहे थे बाकी ईद के दिन हमने क्या किया ये मैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में इंशाल्लाह दिखाऊंगी क्योंकि व्लॉग बहुत बड़ा हो रहा है तो जाने से पहले वही रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें लाइक करें और फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करें फिर मिलते हैं अल्लाह हाफिज़